एक गांव में शेरू नामक कुत्ता और मिन्नी नामक बिल्ली रहते थे। सामान्यतः कुत्ते और बिल्लियां एक दूसरे के शत्रु माने जाते हैं, लेकिन शेरू और मिन्नी की दोस्ती अनोखी थी। वे साथ खेलते, भोजन साझा करते और एक दूसरे का ख्याल रखते थे। एक दिन गांव में एक भयानक तूफान आया। तेज बारिश और हवा के कारण चारों ओर अफरा तफरी मच गई। शेरू और मिन्नी ने एक सुरक्षित स्थान की तलाश की, लेकिन अचानक मिन्नी एक गहरे गड्ढे में गिर गई। शेरू ने बिना समय गंवाए मिन्नी की मदद करने का निर्णय लिया। उसने अपनी पूंछ मिन्नी की ओर बढ़ाई, जिसे पकड़कर मिन्नी बाहर आ गई। दोनों ने मिलकर उस तूफानी रात का सामना किया और अपनी दोस्ती को और मजबूत बनाया। ये कहानी सच्ची दोस्ती और साहस का सुंदर उदाहरण प्रस्तुत करती है।